हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल प्रदीप इलेक्ट्रॉनिक वर्क में। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं, आज हमारे पास एक होम थिएटर रिपेयर के लिए आया है। यहाँ पर इसमें स्पाइस लिखा हुआ है, लेकिन ये ओरिजिनल स्पाइस का नहीं है, कॉपी है। तो इसमें जो प्रॉब्लम आ रहा है हमारा, ये होम थिएटर जो है फुल डेड कंडीशन में है। चलिए मैं आपको ऑन करके दिखाता हूँ। तो ना ही इसके पैनल में कुछ लाइट आ रही है, ना ही कोई साउंड आ रहा है इसमें। ये फ़िलहाल फुल डेड कंडीशन में। तो मैं सबसे पहले इसे सीरीज सॉकेट पर लगा रहा हूँ यहाँ पर। तो देखिए बटन हमारा ऑन है, लेकिन फिर भी हमारा ये जो है ऑन नहीं हो पा रहा है। देखिए कोई भी लाइट, कोई भी ब्लूटूथ पैनल में कोई भी डिस्प्ले नहीं आ रही है। और इसके पीछे में जो हमारा ऑन ऑफ स्विच लगा हुआ रहता है, तो भी देखिए हमारा ऑन कंडीशन में है, ऑफ कंडीशन में नहीं है। तो चलिए सबसे पहले मैं जो है इसे ओपन कर लेता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। तो देखिए हमने जो है इसे पीछे साइड से जो ओपन कर लिया है। तो सबसे पहले हम चेक करेंगे ट्रांसफार्मर और इसकी मेन लीड को चेक करेंगे कि क्योंकि हमारा जो होम थिएटर है वो जो फुल डेड कंडीशन में है। तो सबसे पहले हमें ट्रांसफार्मर को चेक करना होगा और मेन लीड को चेक करना होगा। तो देखिए यहाँ पर हमारा स्विच लगा हुआ है। स्विच में हमारे दो वायर लगे हुए हैं, एक मेन लीड का और एक ट्रांसफार्मर का। तो मेन लीड को चेक करने के लिए मैं यहाँ पर जो है कंटिन्यूटी टेस्टर का यूज़ कर रहा हूँ। तो देखिए यहाँ पर हमारा जो रेड वाला, देखिए हमारा यहाँ पर जो है देखिए हमारा ये जो ब्लैक वाला वायर है ये तो ठीक है मेन लीड का। अब रेड वाले को चेक करते हैं। रेड वाला देखिए यहाँ पर हमारा यहाँ पर लगा हुआ है। तो देखिए हमारा रेड वाला भी ठीक है। अब हम ट्रांसफार्मर के दोनों वायर को चेक करेंगे। देखिए एक ट्रांसफार्मर का वायर यहाँ लगा हुआ है और एक जो है एक यहाँ पर लगा हुआ है। तो दोनों के ऊपर यहाँ लगाएंगे। तो देखिए हमारा कंटिन्यूटी टेस्टर नहीं चल रहा है। स्विच को भी एक बार चेक कर लेते हैं। तो स्विच को हम ऑन कंडीशन में रखेंगे और स्विच के दोनों टर्मिनल पर जो है इसे लगाएंगे। स्विच अगर हमारा सही होगा तो हमारा कंटिन्यूटी टेस्टर जलेगा। तो हमें लगता है स्विच भी ख़राब है। एक बार ट्रांसफार्मर को फिर से चेक कर लेते हैं। तो इससे तो हमें पता नहीं चल रहा है। हम अपना मल्टीमीटर ले लेते हैं और मल्टीमीटर से ट्रांसफार्मर को चेक करते हैं। तो देखिए हमने यहाँ पर अपना मल्टीमीटर ले लिया है और मल्टीमीटर को जो है कंटिन्यूटी मोड पर रख लेंगे और ट्रांसफार्मर के दोनों वायर पर जो है हम कंटिन्यूटी चेक करेंगे। जो हमारी प्राइमरी वाइंडिंग, जो हमारा प्राइमरी सेक्शन होता है वहाँ पर चेक करेंगे। तो देखिए यहाँ पर जो है कोई भी कंटिन्यूटी जो है हमें यहाँ पर नहीं मिल रही है कंटिन्यूटी। तो सबसे पहले हम ट्रांसफार्मर के दोनों वायरों को यहाँ से जो है अलग कर लेते हैं। तो देखिए हमने ट्रांसफार्मर दोनों वायर को जो है यहाँ से अलग कर लिया। दोनों को छील लेंगे और फिर से एक बार ट्रांसफार्मर को चेक कर लेंगे। तो देखिए हमारे मल्टीमीटर में कोई भी रीडिंग नहीं आ रही है। तो अब इस कंडीशन में जो है हमारे पास दो ऑप्शन बचते हैं। या तो हम इस ट्रांसफार्मर को जो है चेंज कर दें या फिर इससे रिपेयर कर दे। तो मुझे नहीं लगता कि ये ट्रांसफार्मर रिपेयर करने लायक है, क्योंकि देखिए ये ट्रांसफार्मर जो है काफ़ी ज़्यादा हीट हुआ है और हीट होने के कारण जो है इसकी देखिए यहाँ पर जो प्लास्टिक रहती है वो भी मेल्ट हो चुकी है और शायद लगता है कि इसकी जो प्राइमरी वाइंडिंग है वो जल गई है। इस वजह से जो है हमारा ये जो ट्रांसफार्मर है डेड पड़ गया है।
तो हम इस ट्रांसफार्मर को जो है चेंज करेंगे सबसे पहले। तो सबसे पहले जो है हम यहाँ से ट्रांसफार्मर के वायर हटा लेते हैं। तो ये देखिए 3 वायर है हमारे, 2 ग्रीन कलर के, एक येलो कलर का है। तो ये जो ट्रांसफार्मर जो है हमारा 12012 का ट्रांसफार्मर है। तो जो हरे वाला वायर है ये हमारा 12 वोल्ट का है, ये 0 वोल्ट और ये 12 वोल्ट, इस टाइप से इसके कनेक्शन होते हैं। तो हमें तीनों वायरों को यहाँ से हटा लेते हैं। तो देखिए तीनों वायरों को हमने हटा लिया यहाँ से। अब जो ट्रांसफार्मर को यहाँ से खोलकर निकाल लेंगे। तो देखिए हमने ट्रांसफार्मर खोल के बाहर निकाल लिया है। तो ये जो ट्रांसफार्मर है हमारा, ये 12012 2 एम्पियर का ट्रांसफार्मर है। तो हम इसमें जो है नया ट्रांसफार्मर लगाएंगे। तो ये जो देखिए, तो देखिए हमने यहाँ पर जो है 12012 2 एम्पियर का जो है नया ट्रांसफार्मर लिया है। तो ये दोनों ट्रांसफार्मर जो है सेम ही है। आपको अगर एम्पियर का अंदाज़ा नहीं लगता है कि कितने एम्पियर का ट्रांसफार्मर है, तो आप इसकी कोर को देखकर भी अंदाज़ा लगा सकते हैं, इसका कोर का साइज़ देखकर। तो ये हमारा 12012 2 एम्पियर का है। तो चलिए हम इस ट्रांसफार्मर को यहाँ पर लगाते हैं सबसे पहले। तो देखिए हमने ट्रांसफार्मर को जो है यहाँ पर जो है कस दिया अच्छे से स्क्रू से। अब हमें इसकी वायरिंग करनी होगी। तो देखिए इस तरफ हमारे 2 रेड कलर के वायर हैं, ये हमारे प्राइमरी वाइंडिंग के वायर है, जिसमें हमें जो है इनपुट 220 वोल्ट देना होगा। और जो दूसरी तरफ जो 3 वायर दिखाई दे रहे हैं हमारे, एक रेड और 2 ब्लू कलर के, तो ये हमारे सेकेंडरी वाइंडिंग के वायर होते हैं, जो 12, 0 और 12। जो डिफरेंट कलर का वायर होगा हमारा वो 0 वोल्ट का होगा, और जो सेम कलर के वायर होंगे वो हमारे 12 वोल्ट के होंगे, जैसे कि 12, 0, 12। तो हमें इस टाइप से इसके कनेक्शन करने होंगे। तो चलिए सबसे पहले जो है हम प्राइमरी वाइंडिंग के कनेक्शन जो इनपुट के कनेक्शन है वो कर लेते हैं। तो एक वायर हमें स्विच के ऊपर लगाना होगा, और एक वायर जो ये वाला वायर जो निकला हुआ है खाली पड़ा है इसके ऊपर लगाना होगा। तो देखिए हमारे इनपुट के कनेक्शन तो कंप्लीट हो गए हैं। एक वायर हमने स्विच के ऊपर लगाया है, और एक वायर जो है हमने इस वाली मेन लीड के इस वाले वायर पे लगाया है। एक बार हम स्विच को भी चेक कर लेंगे कि हमारा स्विच सही है या नहीं होगा तो हम स्विच को जो है बाईपास कर देंगे। आप चाहे तो नया स्विच भी लगा सकते हैं। तो हमने जो इस स्विच को जो है सीरीज टेस्टिंग लैंप से चेक किया, तो हमारा स्विच जो है सही बता रहा है। तो हम स्विच को चेंज नहीं करेंगे। तो अब हम जो है इन तीनों वायरों को पीसीबी में कनेक्ट करेंगे। तो तीनों वायरों को जो है छील लेते हैं हम सबसे पहले। आप अगर खुद से अगर ट्रांसफार्मर चेंज कर रहे हैं तो आपको पता नहीं है कि कौन सा वायर कहाँ लगने वाला है, तो आप चाहे तो सबसे पहले जो है जहाँ हमारे उस ट्रांसफार्मर के वायर लगे हुए थे उसका फ़ोटो खींच लें, और फिर आप इस वाले ट्रांसफार्मर का वायरिंग जो है वहीं पे जैसे कि वैसे कर दे। तो देखिए इस वाले ट्रांसफार्मर जो है इसमें जो है 3 कलर के वायर, ये जो है 2 ग्रीन कलर के वायर है, एक येलो है। तो येलो की जगह पे जो हमारा रेड वाला वायर जाएगा, और जो 2 ग्रीन वायर है वहाँ पर हमारे 2 ब्लू वाले वायर कनेक्ट होंगे। तो चलिए मैं तीनों वायर को जो है पीसीबी में कनेक्ट कर देता हूँ। तो देखिए पीसीबी में हमारा यहाँ पे जो है 3 होल बने हुए हैं, जो ये हमारे ट्रांसफार्मर के कनेक्शन के लिए होते हैं। तो जस्ट इसके पीछे ही हमको लगाना है, ये बूफर के लिए होता है। और ये 3 जो है
ये हमारे जो डायोड जो हमारे 4 ब्रिज रेक्टिफायर बने हुए डायोड का, इसके जस्ट बाजू में जो 3 देखिए होल बने हुए हैं, इसके जस्ट पीछे में हमको ट्रांसफार्मर के कनेक्शन करने होंगे। तो चलिए मैं जल्दी से जो है ट्रांसफार्मर के कनेक्शन कर देता हूँ। अब बीच में जो है हमें रेड वायर को कनेक्ट करना होगा, बीच वाले पॉइंट पे। बीच में रेड को कनेक्ट करना है आपको, और दोनों साइड में जो है ब्लू वायर को कनेक्ट करना है। उस वाले ट्रांसफार्मर में जो है बीच में जो है येलो वायर कनेक्ट था और साइड में ग्रीन वायर कनेक्ट थे। तो जो डिफरेंट कलर का वायर होगा उसे हमें बीच में लगाना होगा। तो देखिए तीनों वायर को हमने कनेक्ट कर दिया है। तो चलिए अब हम इसे जो है ऑन करके देखेंगे। तो ऑन करने से पहले यहाँ पर हम एक 2 पिन टॉप लगा लेते हैं ताकि हमें, तो देखिए हमने 2 पिन टॉप लगा दिया है। अब हम इसे सबसे पहले सीरीज सॉकेट पर लगा के देखेंगे और ऑन करते हैं। तो देखिए हमारा जो होम थिएटर है वो ऑन हो चुका है। तो देखिए हमने होम थिएटर में जो है ट्रांसफार्मर लगा कर इसे चालू तो कर दिया है। अब हमें इसे जो इसका जो साउंड वगैरह चेक करना होगा कि कहीं हमारा जो साउंड वगैरह ओके है कि नहीं। तो देखिए यहाँ पर मेरे पास एक स्पीकर है, तो सबसे पहले मैं इसे ऑन कर लेता हूँ। तो मैं इसे जो है, तो देखिए मैंने इस होम थिएटर को जो FM मोड पर रखा है ताकि हम स्पीकर वगैरह चेक कर सके। आर्थिक उत्थान के लिए नहीं किया। तो जैसे कि आपने देखा हमारे इन दो सॉकेट में हमारी साउंड आ रही है, और ये 2 सॉकेट है इनमें हमारी साउंड नहीं आ रही है। तो चलिए इसे भी देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमारा जो है ये हमारे स्पीकर के कनेक्शन किए हुए हैं यहाँ पर। तो इसमें हमारा जो ब्लैक वाला है हमारा ग्राउंड रहता है, और ये जो येलो और रेड है ये हमारे लेफ़्ट और राइट के लिए होते हैं। तो ये जो है हो सकता है कि हमारे इस बोर्ड में कुछ दिक्कत हो, जिस वजह से जो है एक चैनल में हमारी जो साउंड क्लियर नहीं आ रही है। तो देखिए यहाँ पर हमारी 3 IC लगी हुई है 20-30 की इस साइड में। तो 2 हमारे स्पीकर के लिए लगी हुई है और एक हमारे बेस के लिए, वूफर के लिए। तो हमें चेक करना है कि हमारे कौन से स्पीकर वाली IC में प्रॉब्लम है। तो जैसे हम इस ऊपर वाले सॉकेट में लगा रहे हैं, तो देखिए यहाँ से हम जब यहाँ टच करते हैं इस IC के इस वाले लेग पे, तो हमारी हमिंग आ रही है। और इसमें लगाते हैं इसके बाद वाले में, ऊपर वाले में ही, तो भी देखिए ये यहीं से हमिंग आ रही है। और जब हम नीचे वाले में लगाते हैं तो हमारे इस वाले IC से हमिंग आना चाहिए था, लेकिन यहाँ से हमारे हमिंग नहीं आ रही है। और फिर से हम नीचे वाले इस वाले सॉकेट में लगाते हैं तो यहाँ पर भी हमारी नहीं आ रही है। और अगर देखा जाए तो ये बीच वाली IC जो है हमारी, ये काफ़ी ज़्यादा गर्म हो रही है। तो ये IC भी हमारी ख़राब है, तो हमें इस IC को भी यहाँ से चेंज करना होगा। तो हमारी जो साउंड की प्रॉब्लम है वो दूर हो जाएंगी। तो देखिए हमने जो IC ख़राब थी ये बीच वाली, तो हमने इसे चेंज कर दिया है। तो चलिए अब हम इसे जो है ऑन करके देखते हैं और हमारा साउंड जो है क्लियर आ रहा है या नहीं वो देखते हैं। तो फ्रेंड्स हमारे जो चारों सॉकेट में है
चारों आर से सॉकेट में जो है हमारा साउंड आ रहा है। तो हमारा होम थिएटर जो है रिपेयर हो गया है। तो चलिए जल्दी से मैं जो है इसे जो है फिटिंग कर देता हूँ। तो देखिए हमने जो है इसे कम्प्लीटली फिटिंग कर दिया है। चलिए और एक बार हम जो है इसे टेस्ट कर लेते हैं। तो देखिए मैंने इसे ऑन कर दिया है। AUX mode, Bluetooth mode, FM mode, AUX mode, Bluetooth mode. तो फ्रेंड्स हमारा जो होम थिएटर है वो कम्प्लीटली रिपेयर हो चुका है। तो फ्रेंड्स आपको ये हमारा वीडियो कैसा लगा? वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सिलेक्ट कर दीजिए ताकि ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो थैंक यू फ्रेंड्स वीडियो को फुल वॉच करने के लिए। तो मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू, धन्यवाद।